हेलो दोस्तों, मैं वासिम बाजार। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। साथ देख पा रहे हैं होंडा डिओ है दोस्तों, BS6 वर्जन है। ये सर प्रॉब्लम है, गाड़ी माइलेज नहीं दे रहा है और साउंड का प्रॉब्लम। तो ये कस्टमर काफ़ी परेशान है, किसी मैकेनिक के पास भी दिखाया था और प्रॉब्लम उसने गियर बॉक्स में बताया। दिक्कत किस तरह का वो बता दें। गाड़ी स्टार्ट कंडीशन में यहाँ पर दिखा दें, चाबी को यहाँ पर ऑन कीजिए और यहाँ पर स्टार्ट मारें। एक पर गाड़ी स्टार्ट है, कोई तरह का ट्रेबल नहीं, गाड़ी को ऑफ करेंगे। पर दोस्तों इसमें पिकअप का प्रॉब्लम है और माइलेज नहीं देता है गाड़ी प्रॉपर तरह से। गाड़ी गर्म भी हो रहा है, तो ये कस्टमर काफ़ी परेशान है और इसका साउंड का जो साउंड है, इसके अंदर आवाज़ है, उसके लेके परेशान है। यहाँ पर दिखा दें, आवाज़ सुनने में आ रहा होगा, इस तरह से आवाज़ कर रहा है, पूरा घर घर आवाज़ करता है। ये सुन पा रहे होंगे इस तरह से दोस्तों। तो गियर बॉक्स इसको चेक करना है, गियर बॉक्स के अंदर इशू नहीं है, क्योंकि हमारा वायरिंग जो है टायर वाला जो चक्का वाला मेन वायरिंग है, ज़रा सा भी ढक नहीं है इसके अंदर। तो इसके से क्या पता चलता है कि हमारा गियर बॉक्स में कोई तरह का दिक्कत नहीं है, क्योंकि गियर बॉक्स के अंदर 6 वायरिंग होता है और सबसे पहला वायरिंग जाने का रीज़न इसी का रहता है, जो बड़ा वाला वायरिंग है। तो हमारा परफेक्ट तरह से साउंड इस तरह से आपको बता दें। यहाँ पर अलग साइड से साउंड है, तो इसका बेल्ट वगैरह डैमेज हो गया होगा और में आ जाता है तो प्रॉब्लम होता है। यहाँ पर सुना दे आवाज़ आपको सुन पा रहे हैं, इस तरह से दिक्कत है। तो चलिए इस कवर को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपको बता दें, सारा बोल्ट को ओपन कर चुके हैं, कवर को इस तरह से डायरेक्टली बाहर ले लें। यहाँ पर सारा कुछ लाइव बताएंगे, आपको दिखा दें यहाँ पर किस तरह का प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं बेल्ट वगैरह सारा ये जो है प्रॉब्लम हो चुका है, पूरा तरह से डैमेज हो चुका है। यहाँ पर देख पा रहे हैं पूरा तरह से बेल्ट कट गया है और यहाँ पर दिखा दे पूरा तरह से कट गया है, बेल्ट पूरा तरह से लूज चल रहा है। यहाँ पर दिख पा रहा होगा। और साउंड जो हो रहा है दोस्तों, यहाँ पर जो हमारा एक क्लच हाउसिंग है, इससे साउंड हो रहा है। यहाँ सुना दे आपको, इस तरह से साउंड हो रहा है। तो गाड़ी क्या है, पिकअप नहीं ले रहा है, माइलेज का प्रॉब्लम इसके कारण है, जो बेल्ट हमारा स्लिप होकर चल रहा है और गाड़ी जो है गर्म भी हो रहा है, क्योंकि गाड़ी रेस ज़्यादा होता है और पिकअप ज़्यादा ले नहीं पाता है। तो इसका प्रॉब्लम यहीं से है 100%। चलिए इसको ओपन करते हैं। ये यहाँ पर 19 नंबर नट है, आगे को और 22 नंबर नट है। इसको इस तरह से पुलर लगाना है आपको और सावधानी से खोलना है दोस्तों। यहाँ पर देख पा रहे हो लूज कर पाए हैं, यहाँ पर लूज कर चुके हैं इस तरह से। और ये 22 नंबर वाला है, इस तरह का पुलर इसमें लगा के इसको भी ओपन करना है आपको। यहाँ पर तो जुगाड़ रहेगा आपके पास, तभी आप काम कर पाइएगा। इस तरह से देख पा रहे हैं, ये सारा हम लूज कर चुके हैं। चलिए इसको ओपन कर लेते हैं, सारा कुछ आपको लाइव बताएंगे। तो यहाँ पर लूज हो चुका है, इस तरह से इसको ओपन कर लेते हैं। पिकअप का प्रॉब्लम है दोस्तों इसके अंदर और माइलेज वाइलेज का इशू है, तो सारा प्रॉब्लम इधर ही से है। यहाँ पर इस तरह से ओपन कर लेंगे। यहाँ पर दिखा दे पीरियड भी पूरा तरह से कट चुका है, आपको दिख पा रहा होगा कैमरे में, पूरा तरह से खटा हो गया है। चलिए इसको भी निकाल लेते हैं, यहाँ पर आपको दिखाते हैं। ये भी हमारा निकल चुका है, ये भी कट गया है पूरा तरह से, देख पा रहे हैं। तो कुल मिला के दोनों चेंज करना पड़ेगा। और यहाँ पर दिखा दे, इस तरह से निकाल लेंगे इसको। और ये हमारा रोलर है, रोलर भी पूरा तरह से कट गया है, इसका भी साउंड होता है, किट किट साउंड करता है। ये रोलर भी ओरिजिनल डालेंगे, ये सारा कुछ चेंज करेंगे। चलिए इसको यहाँ से प्रॉब्लम तो जो है पिकअप वाला इशू है, पर यहाँ जो है दोस्तों यहाँ पर ओपन करेंगे, साउंड जो कर रहा है अपना वो भी दिक्कत में है, क्योंकि साउंड इस तरह से आता है। ये गाड़ी वाला जो है बहुत परेशान हो चुका है। इस तरह से इसको निकाल लेंगे। यहाँ पर देख पा रहे हैं इतना सारा मट्टी भरा हुआ है, तो स्कूटी के अंदर दोस्तों ज़्यादा टाइम होता है तो मिट्टी खींच ही लेता है। यहाँ पर कंप्लीट बाहर निकालते हैं इस पुल्ली को। तो यहाँ पर कंडीशन दिखा दे आपको, पूरा तरह से जंग लग गया है। तो यहाँ पर जो है पूरा तरह से बाहर ले चुके हैं, क्योंकि दोस्तों जो भी दिक्कत है साउंड का इशू है हमारा पुल्ली के अंदर ही है। और यहाँ पर दिखा दे एक बार और आपको, यहाँ पर अभी सारा कुछ ओपन हो चुका है। यहाँ पर टायर को घुमाएंगे तो यहाँ पर देख पा रहे हो जरा सा आपको साउंड नहीं मिलेगा। और किसी मैकेनिक ने इसको बोल दिया था कि गियर बॉक्स के अंदर आवाज़ है, पर इसका कोई दिक्कत नहीं दोस्तों। हमारा वायरिंग जो है अंदर बाहर सारा कुछ सही है। ये देख पा रहे हो, तरह का इशू नहीं, देख पा रहे हो टायर को घुमा रहे हैं, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं कर रहा है, एकदम स्मूथ चल रहा है। दिक्कत कहाँ पर आता है दोस्तों, यहाँ पर दिखा दे पुल्ली है, तो पुल्ली का जो है वायरिंग डैमेज हो जाता है। इधर का जो वायरिंग है हमारा, ये वायरिंग डैमेज हो चुका है। तो चलिए इसको चेक करके बता दें। इस पुल्ली को अंदर डालेंगे यहाँ पर और आपको चेक कराएंगे। यहाँ पर अंदर लगा दिए, यहाँ पर साउंड सुनने में आ रहा होगा, पूरा तरह से साउंड कर रहा है। तो वायरिंग कौन सा गया है, जो वायरिंग हमारा ये जो है इधर का वो सही है, ये जो छोटा वाला वायरिंग है ये डैमेज है। यहाँ पर दिखा दे, यहाँ पर उल्टा डाल के बता दे, यहाँ पर वायरिंग गया है कन्फर्म। यहाँ पर दिखा दे,
अभी टायर को यहाँ पर घुमाएंगे, सुन पा रहे होंगे। तो क्या पता चला, ये वायरिंग जो हमारा डैमेज है, तो वायरिंग को नया ठोकेंगे। पहला ये वायरिंग को नया ठोकेंगे और ये बेल्ट को भी नया डालेंगे इसमें। प्लस जो पिकअप का इशू है हमारा, ये सारा कुछ चेंज करेंगे और रोलर वगैरह भी डाल देंगे। तो पूरा तरह से हमारा जो है गाड़ी परफेक्ट तरह से साउंड भी हो जाएगा और एवरेज माइलेज पिकअप सारा कुछ परफेक्ट हो जाएगा। चलिए सारा सामान ले लेते हैं, इसका वायरिंग भी ले लेते हैं। सारा कुछ लेने के बाद आगे के आपको बता दें। तो यहाँ पर देखा दे, सारा सामान हम लेकर आ चुके हैं। ये जो हमारा एक पूरा कंप्लीट नया डाल रहे हैं, तो इसमें रोलर सारा कुछ सेट आता है। दोस्तों ये बूथ भी देख पा रहे हैं, इसमें सेट आता है। तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। प्लस का आवाज़ था यहाँ पर हाउसिंग का वायरिंग का, तो यहाँ हाउसिंग का वायरिंग को कंप्लीट निकाल चुके हैं। तो इस नट को इसलिए लगा देते हैं कि इसका पतला थ्रेड रहता है, कभी थोड़ा बहुत भी लग जाएगा तो दिक्कत में आ जाता है। तो इस तरह यहाँ पर देख पा रहे हैं, इसके अंदर वायरिंग जो है हमारा पुल्ली का वायरिंग आता है, दोनों सेट। पर दोस्तों नहीं मिलने के कारण जो है अलग अलग लेना पड़ा। यहाँ पर देख पा रहे हैं 6902 नंबर रहता है इसका। तो इस चीज़ को ध्यान रखना है आपको, कभी भी जाइएगा 6902 बोलिएगा तो ही हमारा वायरिंग मिल जाता है। तो ये हमारा कंप्लीट है। यहाँ पर ओपन करके बता दें, दिखा दे वायरिंग हमारा नया वाला है। एक देख पा रहे हो एकदम मक्खन जैसा है, और ये हमारा पुराना वाला है जो निकाले वो। तो इस वायरिंग में आवाज़ हो गया है, तो इसीलिए इसको चेंज करना पड़ रहा है। तो यहीं से आवाज़ कर रहा था। यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक साइड का ये जो है निकाल देंगे। इस तरह से इसको निकाल देना है। तो यहाँ पर इस तरह से जो है कवर को एक साइड से निकाल देना है और इसके अंदर जो है ग्रीस को ऐड करना है, क्योंकि सूखा रहेगा तो जल्दी डैमेज हो जाता है वायरिंग। इस तरह से ग्रीस भरना है इसके अंदर, क्योंकि अंदर लगाने के बाद जो है इसमें सही तरीक़े से भर नहीं पाता है। तो ग्रीस भरने के लिए यहाँ पर जो है इस तरह से रख के अंदर प्रेस करना पड़ता है, तब जाके ग्रीस अंदर की ओर जाता है। इस तरह से ग्रीस को भर देना है और ये अंदर का कवर जो है इसको लगाना नहीं है इधर का। चलिए इसको किस तरह से लगाना है, वायरिंग हमारा अंदर की ओर रहता है, तो इस तरह से इस वायरिंग को यहाँ पर लगा लेंगे। यहाँ पर दिखा दे, आसानी के साथ अंदर जाएगा, इसमें ठोकने का ज़रूरत नहीं। यहाँ पर दिखा दे, इस तरह से देख पा रहे हो, यहाँ तक आ गया, थोड़ा सा अंदर और जाएगा। और जो है इस तरह से जुगाड़ ले लेना है आपको, इसे आराम से इसको ठोकना है। यहाँ पर दिखा दे, ये हमारा वायरिंग जो है जा रहा है अंदर की यहाँ पर दिखा दे, ये परफेक्ट तरह से वायरिंग बैठ चुका है। इसके ऊपर एक लॉक रहता है दोस्तों, लॉक तरह का लॉक होता है, इस लॉक को लगा लेना है और वायरिंग ठोकने के बाद जो है इसको अंदर की ओर बैठा देना है। यहाँ पर दिखा दे, अंदर खांचा बना रहता है, ये परफेक्ट तरह से यहाँ लॉक हो जाता है। यहाँ पर दिखा दे, इस तरह से ये लॉक जो हमारा अंदर की ओर बैठ गया है। तो यहाँ पर दिखा दे पूरा तरह से, तो आपको देख लेना है लॉक लगा है कि नहीं लगा, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, वायरिंग फिर अंदर की ओर आ जाएगा। यहाँ पर देख पा रहे हैं लॉक जो है परफेक्ट तरह से लॉक हो चुका है ये वायरिंग हमारा। तो ये इधर का अंदर का वायरिंग हो चुका है। अभी क्या करना है इसके अंदर, तो एक वायरिंग को यहाँ ठोक चुके हैं, लॉक को भी लगा दिए हैं। यहाँ पर दिखा दे, इस तरह का वायरिंग होता है। तो वायरिंग अलग अलग 2 साइज में आता है, तो इसमें घबराना नहीं। यहाँ पर दिखा दे, इस तरह का वायरिंग है। तो यहाँ पर दिखा दे, इसका साइज जो है बड़ा है यहाँ पर, इस तरह से। तो ये वायरिंग इसके अंदर लग जाएगा। आपको कैसे लगाना है उस चीज़ को दिखाएंगे। तो इस तरह का कंपनी वायर सील देता है इसके अंदर। यहाँ पर इस तरह से वायर सील रख के आप इसको मापिएगा, तो ये परफेक्ट तरह से इसका साइज रहेगा। दिख पा रहा होगा, तो इसके अंदर जो है कंपनी इसी के अंदर वायर सील दिया है। दिख पा रहा होगा, प्रॉपर तरह दिखा दे आपको, ये दिख पा रहा होगा वायरिंग के अंदर वायर सील लगा हुआ है। तो वायर सील को अलग से लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो इसको लगाना किस तरह से, इस वायरिंग को जो है ये जो हमारा इसका है बाहर के ओर रहेगा, इस तरह इसको बैठा के आसानी के साथ ठोकना है। यहाँ पर दिखा दे, यहाँ पर देख पा रहा होगा, ये भी वायरिंग हमारा लग चुका है। और यहाँ पर दिखा दे, एकदम फ्री है, यहाँ पर दिख पा रहा होगा। तो इसको आराम से ठोकना पड़ता है, परफेक्ट तरह से लग चुका है। सेट कर लेते हैं, क्योंकि इसको जो है वायरिंग निकालने के लिए पूरा तरह से ओपन करना पड़ता है। कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद आगे का आपको बता दें। यहाँ पर देख पा रहे कंप्लीट तरह लगा चुके हैं, वायरिंग भी लग गया हमारा, जो पुल्ली इसमें अटैच हो चुका है कलाई शू के अंदर। लगाने के बाद आपको इस चीज़ को चेक करना है, ये फंसना नहीं चाहिए, प्रॉपर तरह से वर्क होना चाहिए, नहीं तो फिर गाड़ी में पिकअप नहीं ले पाएगा। तो ये हो चुका है। चलिए इसको लगा लेते हैं दोस्तों। सारा कुछ नया लाए हैं, यहाँ पर दिखा दें, ये सब कुछ नया लेकर आए, बूस वगैरह सब कुछ लाए हैं। फटाफट फिट कर लेते हैं, और फिट करने के बाद आपको टायर घुमा के यहीं पर चेक कराएंगे साउंड कर रहा है कि नहीं कर रहा है। उसके बाद इसको स्टार्ट करके दिखाएंगे। चलिए फटाफट लगा लेते हैं, आगे का आपको बता दें। पर देख पा रहे हैं मुकम्मल तरह से सारा कुछ लगा चुके हैं। यहाँ पर सारा कुछ नया डाले हैं, बेल्ट भी नया डाले हैं इसका, क्योंकि दोस्तों सारा कुछ डैमेज हो चुका था।
यहाँ पर फिर तरह हो चुका है। यहाँ पर टायर घुमा के बता दे, जरा सा भी साउंड नहीं करेगा। देख पा रहे हो परफेक्ट तरह से हो चुका है। चलिए इसका पैनल को लगा देते हैं। तो यहाँ पर देख पा रहे हो मुकम्मल तरह सारा कुछ कंप्लीट लगा दिए दोस्तों। यहाँ पर दिखा दे, टायर घुमा के एक बार पूरा तरह से मुकम्मल तरह से फिट हो गया है। यहाँ पर दिखा दे, जरा सा साउंड नहीं करेगा। सुनने में आ रहा है, जरा सा भी साउंड नहीं है, सापट चलने के भी आवाज़ नहीं आता है। ये देख पा रहा होगा परफेक्ट तरह से हो चुका है। चलिए यहाँ पर गाड़ी स्टार्ट में बता दें। स्टार्ट करने के बाद कैसा साउंड है इसके अंदर। चाबी को यहाँ पर ऑन करेंगे और डायरेक्टली यहाँ पर स्टार्ट मारेंगे। इस तरह से स्टार्ट हो चुका है गाड़ी। यहाँ पर साउंड आप सुन पा रहे हैं, गाड़ी स्टार्ट कंडीशन में है, सुन पा रहे हैं। थोड़ा सा रेस करेंगे यहाँ पर, देख पा रहे हैं ना इसमें ब्रेक का आवाज़ मिलेगा ना रोलर का आवाज़ मिलेगा, क्योंकि सारा कुछ नया लगा हुआ है और परफेक्ट तरह साउंड हो चुका है। तो आप साउंड सुन सकते हैं यहाँ पर आसानी के साथ। यहाँ पर एक्सीलेटर करेंगे इस तरह से साउंड हो चुके परफेक्ट तरह से साउंड हो चुका है। दोस्तों यहाँ पर जो है गाड़ी को ऑफ करेंगे। तो दोस्तों इस तरह से दिक्कत आ जाता है गाड़ी के अंदर, तो हमारा पिकअप एवरेज माइलेज सारा कुछ लो हो जाता है। गाड़ी का इंजन जो है हीटिंग भी करने लगता है। तो ऐसे दोस्तों हमारा प्रॉब्लम जो है सारा सॉल्व हो चुका है। तो इस तरह से टेक्निकल वीडियो हम डालते रहते हैं अपने चैनल में। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारा बेल आइकन ऑन करो ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुँचते रहे। तो आज तक के वीडियो यहीं करते हैं।